सांग मैंने गुड इवनिंग तो मो मिनी ब्लॉग को आप ढेर सारा स्वागत मो कैंडी। तो चलते मो ब्लॉग स्टार्ट करना जेहेतु आमको टी खायापी किसी इच्छा होता खराब भी होता तो चुनु पापा आम आइसक्रीम नहीं आसला आउ सेम सेम आइसक्रीम जेहेतु देख जब भी पापा कौ दिन मो लुचेक आइसक्रीम आनी थे तो विश्वास करेंगे दुई जन जाक बहुत झगड़ा करती मामा आइसक्रीम खाइबू मामा आइसक्रीम खाइबू आउ से पापा जब भी आणुन आम दुई जन जाक तीन जन जाक एका आणुंट चॉकलेट भी आने सेम सेम सबकि तो एनिवे छाड़ आपण मान सागर केमती कि ना कमेंट में जनइब तो मु आउ चुनु पापा मिसिकी खाई नेलु आम पिला छुआ भी खाई नेले तो बहुत ही टेस्टी थी आइसक्रीम चॉकलेट थी कौन तो ये देखी नियंतु जेहेतु आम खुशी आइसक्रीम आ स्नाक्स खाऊँ कौन जेहेतु मन टे खसी पड़ा आ बहुत ही कांदुला पापा गोटे मिनी फैन नहीं आसला मत तो बहुत पूरा डौल डाउल लगुला फैन टी बहुत ही बढ़िया था तो बहुत बेचारी कांदुला गोटे टेडी नहीं आसला गोटे मिनी फैन नहीं आसला तेज भी बहुत दुष्ट करुच्ची एपटे पेटिस नहीं आसला चुनु को देख कौन गोटे बनियान पिंधिकी खेलुची तो एपटे मुझे पेटिस फाइनाली बनी गला बहुत ही टेस्टी थी आउ